हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो के अंदर। तो कैसे आप सब, आई होप सभी अच्छे होंगे। तो भाई आज हम चलाएंगे महिंद्रा 475 से कल्टीवेटर। तो भाई वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें और ऐसे ही भाई सपोर्ट करें हमारे चैनल को। तो थोड़ी सी देर बाद मैं आपको बताऊँगा कैसे क्या चलता है, कैसे क्या परफॉर्मेंस रहता है। बाकी देख सकते हो आज बहुत अच्छा मौसम है, ये चल रहा है ट्रैक्टर और इसके पास चलकर बताते हैं कैसा क्या सिस्टम है। आप देखना, आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना और भाई कमेंट करते रहना कैसी क्या टॉपिक पर वीडियो लाए, किस टॉपिक पर। बाकी अभी तो फार्मिंग पर आएगी पूरी वीडियो, तो दोस्तों बने रहो वीडियो में। चलते वीडियो की तरफ, करते वीडियो को। देख सकते हो ये है महिंद्रा 475, चल रहा है भाई कल्टीवेटर। ये दोस्तों देख सकते हो आप कितनी गहरी जुताई हो रही है यहाँ पे, ये देख सकते हो आप। भाई आधा कल्टीवेटर लगा हुआ है, आप देख सकते हो इसको। गाँव का नज़ारा देखिए आप, यहाँ पर रिवर है, पार्वती रिवर। इसके बाद देखिए कैसा मौसम हो रहा है दोस्तों, मज़ा आ गया। आज तो बहुत कर रहा मौसम है। इसके बाद ये हमारे गांव का मंदिर भाई, और ये स्कूल है। जिसके बाद हमारा ट्रैक्टर का वर्क उधर चल रहा है नीचे। इसके बाद देख सकते हो दोस्तों, और झोंटी जा रही है, क्या पता किसकी है। ये दोस्तों देख सकते हो आप, रिवर है यहाँ पे, बहुत अच्छा मौसम है आज। और यहाँ पे चल रहा है भाई लाल घोड़ा। ये गाइस देख सकते हो मौसम बहुत ही खतरनाक है, कितना अमेजिंग है भाई।